हेलो फ्रेंड्स, मैं राम जी ने फिर से स्वागत करता हूँ आपका रियल कन्वर्सेशन यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों मैं बात करने वाला हूँ वॉइस रिकॉर्डर साउंड इफेक्ट एप्लीकेशन के बारे में। इस एप्लीकेशन के जरिए आप अपनी वॉइस को रिकॉर्ड करके उसमें डिफरेंट टाइप के इफेक्ट्स को डाल सकते हैं। चलिए इस वीडियो पर हम जानकारी हासिल कर लेते हैं छोटे से इंट्रो के बाद। इसके पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो आप हमारे चैनल को लिए सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्लीज, ताकि हमारे अपलोड की गई वीडियो नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों अब मैं वापस अपने मोबाइल के होम स्क्रीन पे आ गया और यहाँ पे आपको दिख रहा होगा प्ले स्टोर। तो मैं इसे टैप करता हूँ तो कुछ इस टाइप से इंटरफेस खुल के आता है। इसके सर्च बार में जाता हूँ, टाइप करता हूँ वॉइस चेंजर साउंड इफेक्ट। तो देखिए एक एप्लीकेशन आ जाती है वॉइस चेंजर साउंड इफेक्ट्स। तो जैसे मैं इसे फिर से टैप करता हूँ, अगर मैं इसकी रिव्यू रेटिंग की बात करूँ तो इसकी रिव्यू रेटिंग 4.1 है। 6.1 MB की एप्लीकेशन है। 1 मिलियन प्लस डाउनलोड्स हैं। चूँकि इस एप्लीकेशन को मैं पहले ही डाउनलोड करके रखा हूँ इसलिए ओपन का ऑप्शन आ रहा है। इसकी डाउनलोडिंग लिंक आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। आप वहाँ से प्ले स्टोर पर रिडायरेक्ट हो जाएगा, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। मैं सीधा इसे ओपन करता हूँ। देखिए कुछ इस टाइप से यहाँ पे आपको अलाउ करने होंगे, फिर यहाँ भी अलाउ करना है, यहाँ पे भी अलाउ करना है। तो दोस्तों फाइनल इंटरफेस कुछ इस टाइप से खुल के आता है और यहाँ पे आपको देखिए एक डमी वॉइस पहले से रिकॉर्डेड किया हुआ मिलता है, तो आप इसे आसानी से सुन सकते हैं। तो ये देख लिया आपने कि ये वाली जो वॉइस है वो पहले से रिकॉर्डेड है। तो अब आप इसके इफेक्ट को चेंज कर सकते हैं। जैसे ये नॉर्मल था, अभी आप यहाँ पे सेलेक्ट कीजिए हीलियम में। ये देखिए आप बारी बारी से आप जितने भी यहाँ पे जो ऑप्शंस हैं तो आप आसानी से चेंज कर सकते हैं। बिग साउंड है, स्मॉल साउंड है, बी, डेथ, स्पाइरल, स्लो फास्ट, वास, मिड, टेरेबल। तो दोस्तों ये सारा जो आपने ऑप्शन देख लिया कि कैसे आप किसी भी रिकॉर्डेड वॉइस की आवाज़ को आप चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे आपको कस्टम दिख रहा होगा, जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे देखिए आप वॉल्यूम, पिच, टेम्पो, रिवर्ब, बास, मिड, ट्रेवल वगैरह को आप आसानी से अप डाउन कर सकते हैं कि कितना लेना है आपको। आप इसे आसानी से चेंज वगैरह कर सकते हैं। तो दोस्तों ऊपर आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, रिकॉर्ड और माइक। आप रिकॉर्डर के जरिए भी रिकॉर्ड कर सकते हैं और माइक के जरिए भी रिकॉर्ड कर सकते हैं। आप हेडफोन लगा करके माइक के जरिए कर सकते हैं और रिकॉर्डर तो आप डायरेक्टली आप इसे ऐसे कर ही पाएंगे। यहाँ पे एक ऑप्शन आपको देखिए दिखता है, जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं देखिए सेव रिकॉर्ड है, शेयर है, सेट एज रिंगटोन है, सेट एज नोटिफिकेशन रिंगटोन है, सेट एज अलार्म है। तो आप आसानी से अपनी रिकॉर्डेड वॉइस को वॉइस उसकी चेंज करके जो डिफरेंट टाइप के पिचेस वगैरह हैं वो डाल करके आप आसानी से रिंगटोन वगैरह बना सकते हैं। ये 3 डॉट की जो लाइन मिलती है ऊपर आपको देखिए लिस्ट जो है एडिट फाइल्स हैं। तो आप जितने भी फाइल्स को एडिट करेंगे आपको यहाँ पे नीचे लिस्ट बन के आ जाएगी। मैं थोड़ा सा बैक हो जाता हूँ और फिर से 3 डॉट की लाइन पे तो इंपोर्ट ऑडियो फाइल है। तो आप कहीं से भी फाइल को इंपोर्ट भी कर सकते हैं। देखिए आप यहाँ से आसानी से इंपोर्ट करके आप यहाँ पे एडिट कर सकते हैं। और मैं फिर से 3 डॉट की लाइन पे जाता हूँ, देखिए रिकॉर्ड माई वॉइस है तो यहाँ पे है टर्न ऑन माइक है। तो ये 2 ऑप्शन है जिसके जरिए आप अपनी वॉइस को रिकॉर्ड कर सकते हैं। यहाँ बाकी नीचे है डिलीट एड्स। और इस एप्लीकेशन में लॉगिन और साइनअप का झंझट नहीं है। जैसे आप इसे प्ले स्टोर से डाउनलोड करेंगे आप डायरेक्टली से यूज़ कर पाएंगे। तो उम्मीद करता हूँ कि छोटी सी वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आ गई तो वीडियो कर दीजिए एक लाइक और चैनल कर दीजिए सब्सक्राइब, साथ बेल आइकन को प्रेस, ताकि हमारे तरफ की गई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। चलिए मिलता है एक नया वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।